हेलो बच्चों, वेलकम टू माय चैनल। तो बच्चों आज हम फिर से एक प्यारा सा बाल गीत पढ़ेंगे, ठीक है। उस बाल गीत का नाम है चू चू करती आई चिड़िया, ठीक है। यहाँ पे देखिए, है ना, चू चू करती आई चिड़िया। इसके बहुत सारे दोस्त भी हैं, यहाँ पे भालू है, कुत्ता है, बिल्ली है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। चू चू करती आई चिड़िया, दाल का दाना लाई चिड़िया, ढप ढप करता आया भालू, ढोल उठा कर लाया भालू, भौं भौं करता आया कुत्ता, रोटी का टुकड़ा लाया कुत्ता, म्याऊं म्याऊं करती आई बिल्ली, दूध की कटोरी लाई बिल्ली, चू चू करती आई चिड़िया, दाल का दाना लाई चिड़िया, ढप ढप करता आया भालू, ढोल उठा कर लाया भालू, भौं भौं करता आया कुत्ता, रोटी का टुकड़ा लाया कुत्ता, म्याऊं म्याऊं करती आई बिल्ली, दूध की कटोरी लाई बिल्ली, चू चू करती आई चिड़िया, दाल का दाना लाई चिड़िया, ढप ढप करता आया भालू, ढोल उठा कर लाया भालू, भौं भौं करता आया कुत्ता, रोटी का टुकड़ा लाया कुत्ता, म्याऊं म्याऊं करती आई बिल्ली, दूध की कटोरी लाई बिल्ली, चू चू करती आई चिड़िया, दाल का दाना लाई चिड़िया, ढप ढप करता आया भालू, ढोल उठा कर लाया भालू, भौं भौं करता आया कुत्ता, रोटी का टुकड़ा लाया कुत्ता, म्याऊं म्याऊं करती आई बिल्ली, दूध की कटोरी लाई बिल्ली, चू चू करती आई चिड़िया, दाल का दाना लाई चिड़िया, ढप ढप करता आया भालू, ढोल उठा कर लाया भालू, भौं भौं करता आया कुत्ता, रोटी का टुकड़ा लाया कुत्ता, म्याऊं म्याऊं करती आई बिल्ली, दूध की कटोरी लाई बिल्ली। तो बच्चों कैसा लगा आपको ये बाल गीत? मुझे तो बहुत ही प्यारा लगा। तो चलिए हम सब फिर से एक बार और पढ़ते हैं। चू चू करती आई चिड़िया, दाल का दाना लाई चिड़िया, ढप ढप करता आया भालू, ढोल उठा कर लाया भालू, भौं भौं करता आया कुत्ता, रोटी का टुकड़ा लाया कुत्ता, म्याऊं म्याऊं करती आई बिल्ली, दूध की कटोरी लाई बिल्ली, चू चू करती आई चिड़िया, दाल का दाना लाई चिड़िया, ढप ढप करता आया भालू, ढोल उठा कर लाया भालू, भौं भौं करता आया कुत्ता, रोटी का टुकड़ा लाया कुत्ता, म्याऊं म्याऊं करती आई बिल्ली, दूध की कटोरी लाई बिल्ली, चू चू करती आई चिड़िया, दाल का दाना लाई चिड़िया, ढप ढप करता आया भालू, ढोल उठा कर लाया भालू, भौं भौं करता आया कुत्ता, रोटी का टुकड़ा लाया कुत्ता, म्याऊं म्याऊं करती आई बिल्ली, दूध की कटोरी लाई बिल्ली, चू चू करती आई चिड़िया, दाल का दाना लाई चिड़िया, ढप ढप करता आया भालू, ढोल उठा कर लाया भालू, भौं भौं करता आया कुत्ता, रोटी का टुकड़ा लाया कुत्ता, म्याऊं म्याऊं करती आई बिल्ली, दूध की कटोरी लाई बिल्ली। ठीक है बच्चों।